हेलो दोस्तों, तो आप लोग देख सकते हो ये क्या है। अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, ये रेसिपी बहुत अच्छा बनता है दोस्तों। और क्या है ये, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों, मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए दोस्तों कि ये क्या है। और आप लोग भी एक बार ट्राई कीजिए दोस्तों मेरे कहने पर। तब तक के लिए दोस्तों टाटा बाय बाय।